नमस्कार, ए टू मॉम्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियों में गुड़ और अदरक का सेवन स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। गुड़ और अदरक का सेवन करने से इम्यूनिटी बूस्ट होती है, जिससे सर्दी जुकाम की परेशानी नहीं होती। चलिए स्टार्ट करते हैं गुड़ और अदरक की एक नई रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पर हम काली मिर्च और लौंग को थोड़ा तवे पर रोस्ट कर लेंगे और फिर उसका एक अच्छा सा पाउडर तैयार कर लेते हैं। इसको थोड़ा गर्म कर लेंगे तो इसका पाउडर बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाएगा। अदरक को अच्छे से धो लिया है और इसका छिलका निकाल देंगे। उसके बाद में हम इसको कद्दूकस कर लेते हैं। हमको अच्छा बारीक कद्दूकस करना है। देखिए बहुत ही अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो इसको मिक्सर में भी पीस सकते हैं। कद्दूकस करके हमने इसको एक कटोरी में रख लिया है। जितना हमारा अदरक है उतना ही हमको यहाँ पर गुड़ लेना है, इसलिए एक कटोरी से इसको माप लेते हैं। अब इसको हम थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। एक पैन में घी ले लिया है, 2 चम्मच घी लिया है। घी जैसे मेल्ट होता है, कद्दूकस किया हुआ अदरक को हम ऐड करेंगे। चम्मच चलाते चलाते इसको रोस्ट कर लेना है और इसको हमको ड्राई होने तक रोस्ट करना है। जैसे ही अदरक थोड़ा ड्राई हो जाएगा, जब तक हमको इसको रोस्ट करना है, ऐसे चम्मच चलाते जाएंगे और इसको हमको मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट हो जाता है। देखिए रोस्ट हो गया है, अदरक हमारा ड्राई भी हो गया है। अब इसको निकाल के एक प्लेट में रख लेते हैं। अब हम गुड़ की चाशनी तैयार कर लेते हैं और उसमें हल्दी और काली मिर्च और जो लौंग का पाउडर तैयार किया है उसको भी ऐड करेंगे। इसमें हम थोड़ा एक पैन में आधी चम्मच घी लेंगे और गुड़ को ऐड कर लेते हैं और ऐसे चम्मच चलाते जाएंगे। हल्दी और काली मिर्च और लौंग का पाउडर भी इसमें ऐड कर लेते हैं और हमको मीडियम फ्लेम पर इसका चाशनी तैयार करना है। इसे चम्मच चलाते जाएंगे, गुड़ पिघल जाएगा। और हमने गुड़ उतना ही लिया है जितना हमने अदरक लिया था, उसी कटोरी में हमने गुड़ लिया है। ऐसे चम्मच चलाते जाएंगे। देखिए गुड़ अच्छे से पिघल गया है। जब गुड़ पिघल जाए इस टाइप से इसमें बबल्स आने लगे तो इसको हम थोड़ा चेक कर लेंगे। एक कटोरी में थोड़ा चाशनी लेंगे और चाशनी देखेंगे कि चाशनी की बूंद जो है बन रही है कि नहीं। जैसे चाशनी को हम थोड़ी कटोरी में लेंगे तो एक अच्छी ठोस बूंद बनती है, तो चाशनी हमारी बनके तैयार है। देखिए एक बार और इसको चेक कर लेते हैं। थोड़े चाशनी कटोरी में लेंगे। चाशनी कटोरी में ले ली है। अब इसको उठाएंगे और देखेंगे। जैसे ही हम इसकी बूंद को उठाएंगे और एकदम से अच्छे से टूट जाने चाहिए। जैसे टूट जाती है तो हमारी चाशनी बनके तैयार है। अब इसमें हम अदरक को ऐड कर लेते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। इसे चम्मच चलाते चलाते मिला लेंगे। लेकिन एक बात के इसमें ध्यान रखना है कि इसमें जितनी भी सामग्री ऐड की जाती हैं सभी की तासीर गर्म होती है। जैसे काली मिर्च, अदरक, गुड़, तो इसको गर्भवती महिलाएं बिल्कुल भी ना खाएं और जो बच्चे 5 साल से छोटे हैं उनको भी ना दें। और जैसे ही मिक्सचर हमारा थोड़ा कढ़ाई छोड़ने लगेगा, जब तक हमको थोड़े से चम्मच चलाते जाना है और ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को हमको मीडियम ही रखना है। गैस बंद कर देते हैं, इसको नीचे रख लेते हैं और इसको एक प्लेट में जैसे कैंडी बनाते हैं उस टाइप से हम इसको फैलाएंगे। प्लेट में पहले थोड़ा घी लगा लेना है। घी लगाने से क्या होगा कि जो हम कैंडी बनाकर तैयार करेंगे बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। और एक चम्मच से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर हम प्लेट में ऐसे फैलाते जाएंगे। गुड़ और अदरक से बनी यह रेसिपी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और यह कब्ज को ठीक करने में भी फ़ायदेमंद साबित होती है। जोड़ों के दर्द में भी राहत मिलती है। चम्मच से थोड़ा इसको गोल गोल कर देंगे। देखिए इस टाइप से इसको थोड़ा गोल गोल कर देना है। अभी मिक्सचर हमारा थोड़ा गर्म ही है, इसलिए हमको चम्मच से ही कर देना है। थोड़ा मिक्सचर को हम एक अलग प्लेट में भी रख लेंगे। जैसे हम मूंगफली और गुड़ की चिक्की तैयार करते हैं उस टाइप से भी इसकी भी एक चिक्की तैयार हो जाएगी इस टाइप से। और एक कैंडी बनके तैयार है। देखिए इस टाइप से बनाएंगे तो बच्चे भी बहुत ही अच्छे से खाएंगे। गुड़ और अदरक की जो कैंडी तैयार करते हैं थोड़ी तीखी होती है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होती है। देखिए बहुत ही अच्छे से बन गई है। अब इसको हम आधा घंटा रखा रहने देंगे, उसके बाद में हम इसको निकाल लेंगे।
गुड़ अदरक दोनों की तासीर गर्म होती है, जिसकी वजह से सर्दी खांसी से बचा जा सकता है। कुछ मिक्सचर बच गया है, इसके हम छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे। इस टाइप से लड्डू बना लिए हैं। कैंडी और लड्डू दोनों बनकर तैयार हैं, जिसे बड़े बच्चे सभी को बहुत ही पसंद आएंगे। 5 साल से ऊपर वाले बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होती है और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।